गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, माई सेल्फ केदार बदेका एंड टूडे आई एम टेकिंग द 18th लेक्चर ऑफ मैन्युफैक्चरिंग टेक्नोलॉजी 2. सो इन द प्रीवियस सीरीज ऑफ द लेक्चर्स बिफोर द मिड सेमेस्टर एग्जामिनेशंस वी ट्राई टू अंडरस्टैंड अबाउट द फोर्जिंग प्रोसेसेस, राइट? हाउ द फोर्जिंग प्रोसेस इज अकॉम्प्लिश्ड, डिफरेंट टाइप्स ऑफ द फोर्जिंग हैमर्स, डिफरेंट टाइप्स ऑफ द वर्किंग मैथडोलॉजीज ऑफ द working methodologies of the forging process and what are the factors which is affecting during the forging process. We also understand about the different types of the forging, different kind of that methodology to perform the forging operations in the previous series of the lectures. So in today's lecture we try to discuss about the various things about the metal working processes, how the metal working processes are done on the sheet metal. So basically the metal working processes are very close to the press and the punch operations. They are always performed on the press working with the help of the tools and dies. So they are basically kind of the cold working processes. As you can see that normally the hot working processes of the metals are done before the melting temperature of the above the recrystallization temperature of the material, while the cold working processes are performed below the recrystallization temperature of the metal. So the better mechanical properties or the better enhanced properties are we can achieve with the help of the cold working processes. So the process in which the plastic or certain kind of the permanent deformation which is occur when the process is carried out at a temperature which is lower than the recrystallization temperature, that process which is known as a cold working processes. The temperature or the all the kind of the metal working processes, like as you all are aware the various name of the different processes like the embossing, right? आप सभी ने सुना होगा कि जैसे आप जो करेंसी में अपना कॉइन यूज़ कर रहे हो, राइट, वो एक तरीके का जो है वो एक मेटल वर्किंग प्रोसेस है. उस मेटल वर्किंग प्रोसेस के ऊपर जो है वो एक तरीके का प्रेस के ऊपर एक ऑपरेशन किया जा सकता है और एक जो शेप है उसके ऊपर एम्बोस किया जा सकता है. वो जो है वो एक तरीके का मेटल वर्किंग ऑपरेशन है. जैसे शीट मेटल के ऊपर जो है डिफरेंट काइंड ऑफ द कटिंग ऑपरेशन करना, राइट, जैसे आप सभी ने जो है किसी ना किसी हाउस होल्ड एप्लीकेशंस में कुछ ना कुछ जो है ऐसी चीज़ जो है वो शीट मेटल से बनी हुई ऐसी यूज़ की होगी, राइट. तो वो सब जो है वो प्रेस के ऊपर जो है वो परफॉर्म की जाती है. सो बेसिकली ये सारी जो मेटल वर्किंग प्रोसेस जो रहती है वो सारी मेटल वर्किंग प्रोसेस जो है वो बेसिकली ये इसके पीछे का जो रीज़न क्या होता है कि इसके पीछे जो रीज़न रहता है वो वही रीज़न रहता है कि वो जो है वो एक कोल्ड वर्किंग के फॉर्म में जो है वो परफॉर्म की जाती है और उसी के बेसिस के ऊपर जो है वो उसका जो एब्सोल्यूट टेम्परेचर रहता है वो नीचे रहता है. तो थियोरेटिकली विच इज़ परफॉर्म्स एट ए वेरी क्लोज टू द रूम टेम्परेचर विच इज़ द 25 to 30 डिग्री सेल्सियस, विच इज़ वेरी क्लोज टू द 25 to 30 degree Celsius. Now what are the advantages of the kind of the metal working of the cold working processes? They are improving the hardness and strength of the materials. Then we can achieve a desired accuracy as it is possible. So hum log jo hai us process se jo hai wo ek desired accuracy jo hai wo is process ki help se jo hai wo achieve kar sakte hain. Then the heating is not required. यहाँ पर आप देख लीजिए कि heating जो है वो या इस process के अंदर जो है वो use नहीं हो रहा है, right? हम लोग काफ़ी ज़्यादा उसको heat नहीं कर रहे हैं और अगर heat कर रहे हैं तो वो भी इतना ही heat है कि उसका recrystallization temperature के नीचे वाला heating है, right? यानी इसके अंदर जो है वो नए crystal formations तक जो है वो हम लोग heating नहीं कर रहे हैं. यानी ये जो है वो बेसिकली इसकी प्रॉपर्टीज़ जो है वो सस्टेन करने में हमें काफ़ी हेल्प करती है. दस the cost and time which is reduced in the cold working or the metal working processes. Next,
which is what are the disadvantages of the metal working processes or the cold working processes? They are reduced the ductility, thus which is difficult to process. इसको इसकी ductility जो है ना वो काफ़ी कम हो जाती है, इसकी इसीलिए जो है इसको process करना जो है वो काफ़ी difficult हो जाता है. The force which is required more, इसके अंदर जो है वो ज़्यादा जो है वो force जो है वो required रहता है. We produce the internal and residual stresses, इसके अंदर जो है वो काफ़ी ज़्यादा internal और residual stresses जो है वो required रहते हैं. The atoms which is to be deformed, right? Atoms जो है उसमें deforms होते हैं. The low ductility or which is difficult to process, और इसके अंदर जो है वो ductility low रहती है, इसीलिए जो है इसको process करना जो है वो difficult रहता है. ज़्यादा फोर्स अप्लाई हो गया तो फिर वहाँ पे जो है वो ड्यू टू द डक्टिलिटी देर विल बी चांसेस ऑफ द ब्रेकेज ऑफ द मटेरियल्स. एंड इसके पीछे जो है वो आप एक तरीके से देखें ना तो प्रोसेस क्रिटिकल हो जाता है. तो आपको पैरामीटर को एक क्लोज विंडो को यूज़ करके ये सारी प्रोसेस की जाती है, इसलिए जो है वो थोड़ा सा जो अर्लीस्ट इन्वेस्टमेंट कॉस्ट रहता है ना, आपको जो प्राइमरली इन्वेस्टमेंट करना है मशीन के पीछे, तो वो जो है वो काफ़ी इंक्रीज हो जाता है. सो बेसिकली तो कोल्ड वर्किंग प्रोसेस की अगर मैं बात करूँ तो कोल्ड वर्किंग प्रोसेस के अंदर जो है वो कोल्ड रोलिंग, कोल्ड ड्राइंग, कोल्ड एक्सट्रूजन, कोल्ड स्पिनिंग, स्क्वीजिंग, बैंडिंग, पिनिंग, कॉइनिंग, होबिंग, एम्बोजिंग, ये सारी प्रोसेस जो है वो नॉर्मली परफॉर्म होती है. जो सारे डिप्लोमा वाले स्टूडेंट्स हैं, ये इसमें तो सारे डिप्लोमा वाले स्टूडेंट्स हैं, तो ये जो है वो इस प्रोसेस से जो है वो काफ़ी नाम और इसके वर्किंग से काफ़ी लोग जो है वो इस प्रोसेस से अवेयर हैं, राइट. फिर भी हम लोग वन बाय वन जो है वो सारी प्रोसेस जो है वो एक बार देखते जाएंगे, जिससे आपको बेनिफिट हो जाएगा. सो हम लोग ये प्रोसेस को डेप्थ में स्टार्ट करें इससे पहले मुझे आपको एक चीज़ जो है आपके साथ जो डिस्कस करनी है, जो शेयर करनी है, विच इज़ द डिफरेंस बिटवीन द हॉट वर्किंग प्रोसेस एंड द कोल्ड वर्किंग प्रोसेस. नाउ व्हाट आर द बेसिक डिफरेंस बिटवीन द हॉट वर्किंग एंड द कोल्ड वर्किंग प्रोसेस. सो इन द हॉट वर्किंग प्रोसेस द प्रोसेस विच इज़ डन अबाउट द रिक्रिस्टलाइजेशन टेम्परेचर. तो आपका कोल्ड वर्किंग के अंदर जो प्रोसेस जो है वो बिलो द रिक्रिस्टलाइजेशन टेम्परेचर के ऊपर, बिलो द रिक्रिस्टलाइजेशन टेम्परेचर होता है. द प्रोसेस इज डन ऑन द हॉट मेटल, यानी बेसिकली जो प्रोसेस रहती है वो सारी हॉट मेटल के ऊपर ही परफॉर्म की जाती है. द प्रोसेस इज डन ऑन द मेटल एट द रूम टेम्परेचर, राइट. यहाँ पे जो है वो सारी प्रोसेस कोल्ड वर्किंग के अंदर जो सारी प्रोसेस होती है वो सारी जो प्रोसेस है वो रूम टेम्परेचर के ऊपर जो है वो परफॉर्म की जाती है. इसमें मेटल जो है वो आपका बेसिकली हॉट रहता है, इसलिए जो है वो आपको थोड़ा कम फोर्स जो है वो अप्लाई करना पड़ता है. जबकि अगर मैं कोल्ड वर्किंग की बात करूँ तो यहाँ पे आपको जो है वो किसी डिज़ायर्ड शेप में ट्रांसफॉर्मेशंस करने के लिए जो है जो फोर्सेस अप्लाई करना पड़ता है वो काफ़ी ज़्यादा फोर्सेस जो है वो आपको अप्लाई करना पड़ेगा. द नो रेसिडुअल स्ट्रेसेस इज फॉर्म्स इन द मेटल, इसके अंदर जो है वो बहुत कम जो है वो रेसिडुअल स्ट्रेसेस जो है वो फॉर्म होते हैं. इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा जो है वो रेसिडुअल, क्योंकि आप कोल्ड वर्किंग में जो है वो ऑपरेशंस कर रहे हैं, इसीलिए जो है वो रेसिडुअल स्ट्रेसेस जो है वो काफ़ी कम रेसिडुअल स्ट्रेसेस जो है वो वहाँ पे प्रोड्यूस्ड होते हैं. नाउ द फिफ्थ डिफरेंस विच इज़ वी आर इम्प्रूव्ड द डक्टिलिटी, स्टिफनेस एंड द टफनेस. सो यहाँ पे जो है हॉट वर्किंग के अंदर आपकी डक्टिलिटी इम्प्रूव हो जाती है, स्टिफनेस इम्प्रूव हो जाता है, टफनेस इम्प्रूव हो जाती है, और कोल्ड वर्किंग के अंदर उसकी स्ट्रेंथ और हार्डनेस जो है वो उसके सामने जो है वो आपके इम्प्रूव हो जाते हैं. Accuracy in the surface finish which is less in the hot working process, क्योंकि hot working process के अंदर आपको higher accuracy अचीव करनी है तो वो बहुत difficult है. जबकि उसके उल्टा आपका cold working के अंदर आप बहुत ज़्यादा जो है वो accuracy जो है वो आप acquire कर सकते हैं. The maintenance cost is very high in the hot working process while the maintenance cost which is very low in the cold working process. So these are the seven basic or the main core differences of the hot working process and the cold working process. So we will discuss these things on the further topics. So we will move forwards to the another topics of the
प्रोसेस विच इज़ दी रोलिंग प्रोसेस. तो बेसिकली मेटल फॉर्मिंग प्रोसेसेस के अंदर जो है वो सबसे जो बेसिक प्रोसेस रहती है वो कोल्ड वर्किंग के अंदर जो रहती है दैट इज़ दी रोलिंग प्रोसेस. ऑफ रोलिंग प्रोसेस के अंदर जो है वो बेसिकली टू रोटेटिंग डिफरेंट कंडीशंस रोलर्स आर यूज्ड एंड वी आर पासिंग सम काइंड ऑफ द स्लैग सम काइंड ऑफ द वन काइंड ऑफ द रू प्लेट बिटवीन डैम टू डिक्रीज द थिकनेस ऑफ दैट प्लेट्स एंड टू गिव or to convert it into the desired shape. So this is the rolling process. So now we furthermore elaborate this process which is the cold rolling process. Now what is the core process in the cold rolling process? यहाँ पे basically जो rolling process रहती है वो दो conditions के ऊपर जो है वो रहती है. एक तो कि आपका रहता है हॉट रोलिंग प्रोसेस एंड सेकेंड आपका रहता है कोल्ड रोलिंग प्रोसेस. अब वट इज़ द बेसिक डिफरेंस बिटवीन द हॉट रोलिंग प्रोसेस एंड द कोल्ड रोलिंग प्रोसेस? हॉट रोलिंग प्रोसेस एंड द कोल्ड रोलिंग प्रोसेस आर बेसिकली यहाँ पे जो है वो हॉट रोलिंग प्रोसेस के अंदर जो है वो आपका जो शेप ट्रांसफॉर्मेशंस होता है वो शेप ट्रांसफॉर्मेशंस जो रहता है आप मेटल के प्लेट को जो है वो हीटिंग करके उसके बाद उसको एक डिजायर्ड शेप में जो है वो आपको दो रोलर के बीच में पास करके एक डिजायर्ड शेप जो है वो आप अचीव करते हैं. जबकि उसके बजाय जो है वो आपका कोल्ड रोलिंग प्रोसेस के अंदर क्या चीज़ रहती है, जो प्लेट रहती है वो नेचुरली रूम टेम्परेचर के ऊपर ही ज़्यादा फोर्स अप्लाई करके उसको डिजायर्ड शेप में जो है वो कन्वर्ट किया जा सकता है. अगर हम लोग उसको हीट करना चाहते हैं तो भी उसका जो हीटिंग टेम्परेचर रहता है विच इज़ बिलो द रिक्रिस्टलाइजेशन टेम्परेचर ऑफ द प्लेट. सो इट इज़ डिफाइंड एज द प्रोसेस दैट इज carried out at the room temperature or the temperature which is below the recrystallization temperature, that process which is known as a cold rolling process. The point which is to be remembered is, so since the cold working, the tremendous force is applied when such forces is to be removed. Some residual forces are remain inside the metal. काफ़ी सारे residual stresses जो है वो इसके अंदर बच जाते हैं. Before the cold working is carried out, जब कोल्ड वर्किंग जो है वो कैरिड आउट होता है, द स्कैल राइट जो उसके ऊपर एक स्कैल फॉर्मेशन हो जाते हैं ना, एक तरीके से जंग लग जाती है, तो फॉर्म्स ड्यू टू द होल्ड रोलिंग आर रिमूव्ड बाय द सबमर्जिंग द मेटल्स इनटू द सल्फ्यूरिक एसिड. उसको जो है वो पूरे प्लेट को जो है वो सल्फ्यूरिक एसिड के ऊपर जो है उसको स्प्रेड करके या फिर उसमें डुबा के जो है वो स्केल जो है वो स्केलिंग जो हुआ है उसको रिमूव किया जाता है. देन इट इज़ वॉश्ड with the waters and the cold working is to be done. It is done for the softer metals like the aluminum, copper, silver. इसके ऊपर जो है वो काफ़ी सारी ये process जो है वो cold rolling process की जाती है. Since यहाँ पे जो है वो आपको दो anti-clockwise rotations में जो rotate होते हुए जो है वो roller आपको दिख रहा है और आपका जो प्रोसेस जो है वो कोल्ड वर्किंग प्रोसेस हो रहा है. इसके पीछे जो आप देखोगे तो थोड़ा क्लोजली ऑब्जर्व करोगे तो आपको यहाँ पे जो है वो प्लेट के अंदर जो है वो कोर्स ग्रेन जो है बड़े बड़े ग्रेन्स जो है वो आपके दिख रहा है. दैट इज़ इंडिकेट दैट द प्रोसेस विच इज़ डन विच इज़ टू बी कोल्ड वर्किंग प्रोसेस और सर्टेन एंड ऑफ द मेटल वर्किंग प्रोसेस. जैसे ही उसका जो थिकनेस रिडक्शन हो रहा है उसके बाद जो है उसमें उसके अंदर जो है वो थोड़ा सा ग्रेन डिफॉर्मेशंस जो है वो आपको यहाँ पे दिख रहा है. सो दिस इज द प्रोसेस ऑफ द कोल्ड रोलिंग प्रोसेस. व्हाट आर द एडवांटेजेस ऑफ द कोल्ड रोलिंग प्रोसेस? द सरफेस फिनिश विच इज टू गुड, देन द मेजरमेंट एक्यूरेसी इज टू बी अचीव्ड. आप जिसको मेजर कर सकते हैं वैसी एक्यूरेसी जो है वो ऐसी प्रोसेस के अंदर जो है वो आपको मिल सकती है. देन द कोल्ड हेडिंग कोस्ट इज द लो. यहाँ पे जो है वो आप कोल्ड हेडिंग कोस्ट जो रहता है वो आपको टूल हैंडलिंग कोस्ट जो रहता है वो आपको बहुत कम लगता है. इसमें पोरोसिटी इज टू बी रिड्यूस. जो हॉट कोल्ड रोलिंग प्रोसेस है इसलिए जो है यहाँ पे पोरोसिटी डेवलप्ड होने के चांसेस जो है वो काफ़ी कम हो जाते हैं. द मैकेनिकल प्रॉपर्टी इज़ टू बी इम्प्रूव. यानी कोल्ड वर्किंग है तो मैंने आपको पहले ही आपको ये पॉइंट जो है वो आपके साथ डिस्कस करने की कोशिश की थी कि यहाँ पे जो है वो काफ़ी सारी जो है वो मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ जो है जैसे आपका स्ट्रेंथ हो गया आपके हार्डनेस हो गई वो सारी यहाँ पे इम्प्रूव हो जाती है. हियर ऑल्सो द इम्प्योरिटीज़ आर
evenly distributed, thus its effect is to be minimized. यहाँ पे जो है वो सारी impurities जो है वो एक तरीके से distributed हो जाती है, इसलिए जो है उसका effect जो है वो एक तरीके से कम हो जाता है. Now, what are the disadvantages of the cold working, cold rolling process? Since this process is carried out at the room temperature, higher amount of the force is to be required. तो इसका सबसे बड़ा जो मैं एक तरीके से आपको डिसएडवांटेज की बात करूँ, तो सबसे बड़ा जो डिसएडवांटेज है, एक तो कि फोर्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट के अंदर इस प्रोसेस के अंदर लगता है, एंड द डक्टिलिटी इज टू बी डिक्रीज्ड. यहाँ पे जो है वो इसकी डक्टिलिटी जो है वो काफ़ी कम हो जाती है, एंड द रेसिडुअल स्ट्रेसेस आर टू बी फॉर्म. इसके अंदर जो है वो साथ में इसके रेसिडुअल स्ट्रेसेस जो रहते हैं वो भी काफ़ी बढ़ जाते हैं प्रोसेस के एंड में. सो अब इसके बाद ये चीज़ जो है वो सबसे इम्पोर्टेंट हो जाती है कि किस तरीके के डिफेक्ट्स जो है वो मेटल वर्किंग प्रोसेस के अंदर जो है वो फॉर्म्स हो सकते हैं. तो सबसे इम्पोर्टेंट जो है वो इस तरीके के डिफेक्ट्स, मैं आपको 5 या 6 डिफेक्ट आपके साथ डिस्कस करने की कोशिश करूँगा. तो सबसे जो बड़ा डिफेक्ट जो है वो मेटल वर्किंग प्रोसेस में फॉर्म होने के, कोल्ड वर्किंग कंडीशंस में फॉर्म होने के चांसेस है, दैट इज़ द क्रैक विच इज़ मेनली अकर ड्यू टू द कोल्ड वर्किंग ऑफ द मेटल्स. जो क्रैक होने का पीछे का जो बड़ा रीज़न है ना, वो कोल्ड वर्किंग प्रोसेस. और कोल्ड वर्किंग प्रोसेस के अंदर अभी हमने लास्ट पॉइंट जो डिस्कस किया उसके पीछे का जो बेसिक रीजन है, क्योंकि रेसिडुअल स्ट्रेसेस जो है वो काफ़ी बढ़ जाते हैं. अब रेसिडुअल स्ट्रेसेस से क्या होता है कि रेसिडुअल स्ट्रेसेस से स्ट्रेस कॉन्सेंट्रेशंस बढ़ता है. अब स्ट्रेस कॉन्सेंट्रेशंस आगे जाके छोटे छोटे क्रैक्स में फॉर्म हो जाते हैं. अब वो जो है छोटे छोटे क्रैक्स है वो एक पीरियोडिकली टाइम के साथ जो है वो ज़्यादा बड़े क्रैक में उसका फॉर्मेशंस होता है. So this is the first defect which is formed during the cold working process. Then second, which is the rough surface. Rough surface jo hai wo produce hote hai due to the oxidations in the hot working processes. Then the fin. Fin kya hai? Which is the excess material which is passed during the rolling. Ek tarike se ek aapne kabhi dekha hoga ki ek thickness variations aapko dikh raha hai, right? जो लास्ट वाला पोर्शन हो सकता है या फिर स्टार्टिंग वाला पोर्शन हो सकता है, वहाँ पे एक तरीके से ज़्यादा थिकनेस जो है वो आपको एकदम लगता है नॉर्मली. यानी आप देख लीजिए कि लास्ट वाला पोर्शन है वो 7 mm चौड़ा है और बाकी सारा जो पोर्शन है वो 5 mm चौड़ा है. तो इस तरीके के जो डिफेक्ट्स जो फॉर्म्स होते हैं रोलिंग के अंदर, वो जो है वो एक्सेस ऑफ मटेरियल जो इनिशियली पास हो जाता है ड्यू टू दी अनइवन एप्लीकेशंस ऑफ दी फोर्स, राइट, विच इज़ दी फिन. देन द लैप, लैप विच इज़ दी ओवरफिलिंग ऑफ द रोल पास. बहुत ज़्यादा पास आपने रोलर के बीच में से उस मेटल को पास कर दिया तो उसकी वजह से जो है वो लैप होने के चांसेस बढ़ जाते हैं. देन द नॉन यूनिफॉर्म डिफॉर्मेशंस, विच इज़ नॉन यूनिफॉर्म डिफॉर्मेशंस यहाँ पे प्रोड्यूस होने के चांसेस, विच इज़ ड्यू टू द अनइवन शेप्स. जो अनइवन शेप्स होते हैं ना, इसीलिए जो है वो नॉन यूनिफॉर्म डिफॉर्मेशंस प्रोड्यूस होने के चांसेस रहते हैं. देन द ब्लो होल्स, पिट होल्स, राइट, ये एक तरीके से हॉट वर्किंग में जो है वो काफ़ी ज़्यादा होने के चांसेस रहते हैं. विच इज़ द गैस विच इज़ इनसाइड द मेटल मोल्ड, एक तरीके से उसका एटमोस्फेरिक हॉट कंडीशंस के अंदर एटमोस्फेरिक कंटामिनेशंस जो हो जाता है उसकी वजह से जो है वो ब्लो होल्स होने के चांसेस बढ़ जाते हैं. द डिफेक्ट्स एंड इट्स रीजंस, विच इज़ द पाइप, पाइप क्यों फॉर्म्स होते हैं, पाइप जो है वो एक तरीके का डिफेक्ट्स है, which is due to the uneven cooling, right? Uneven cooling जो है वो आप अप्लाई करते हैं, किसी जगह पे टेम्परेचर जो है वो 50 डिग्री है, किसी जगह पे 150 डिग्री है, तो इस तरीके का जो कूलिंग अनइवन कूलिंग हो जाएगा, तो इसकी वजह से जो है वो आप देख सकते हैं कि पाइप नाम का डिफेक्ट जो है वो यहाँ पे फॉर्म्स होता है. एंड द लास्ट डिफेक्ट विच इज़ द वार्पेज, वार्पेज क्या हो जाता है कि एक तरीके से मैं आपको बताऊँ कि आपको श्रिंकेज पता ही होगा, श्रिंकेज जो है वो सब ने एक वर्ड जो है वो सुना होगा. एक तरीके से मेटल जो है वो थोड़ा सा श्रिंक हो जाता है, राइट, एक तरीके से मूव हो जाता है ऊपर की साइड और नीचे की साइड. तो यहाँ पे जो है वो क्या हो जाएगा, वार्पेज के अंदर जो है आपके प्लेट के दोनों जो एंड है वो एक तरीके से झुक जाएंगे, राइट, वो स्ट्रेट रहना चाहिए, इसकी बजाय वो झुक जाएंगे, विच इज़ ऑल्सो forms due to the uneven cooling and the residual stresses during the processes.
So these are the common defects which is formed during the metal working processes. Now we start the different sheet metal working processes or the metal forming processes. कौन कौन सी जो है वो metal forming processes जो है with the help of the press, with the help of the punch and die, we can perform on the sheet metal. तो सबसे पहला जो process है that is the shearing process. अब shearing process जो है वो sheet metal cutting, ये एक तरीके से sheet metal का cutting operations है, right? The shearing of the sheet metal between the two cutting edges, जो है वो एक तरीके से दो कटिंग एज के बीच जो है वो परफॉर्म होता है. सो यहाँ पे जो है वो आप देख सकते हैं कि पंच एंड डाई जो है, नीचे वाला जो ग्रे शेड्स है दैट इज़ द डाई एंड ऊपर वाला जो वाइट शेप है दैट इज़ द पंच, वो अप्लाई करेगा, एक प्रेशर अप्लाई करेगा. पंच जो है वो शीट मेटल के ऊपर प्रेशर अप्लाई करेगा. जैसे ही सेकेंड आप फिगर के अंदर देखोगे तो सेकेंड फिगर के अंदर जो है due to the applications of the force, some kind of the plastic deformations of that sheet metal is to be performed, right? When the force which is to be increased, certain kind of the penetrations of that punch into the sheet metal is to be observed, right? And we can see that at the end of the fourth figure, some kind of the fracture of the, at the end of the edges of the punch, which is to be happens at the kind of the increase of the force. So यहाँ पे एक तरीके का ये जो shearing है वो एक तरीके का cutting operations है. वो आप punch और die को use करके आपको suppose कोई edges cut करनी है तो इस edges को जो है वो sheet metal के ऊपर जो है वो आप shearing operation से cut कर सकते हैं. So this is the operations of the shearing operations which is performed on the sheet metals. सो यहाँ पे आपको और ज़्यादा जो है वो क्लियर जो है वो आपको ज़्यादा क्लैरिटी लग आपको दिखेगी कि शेयरिंग इज़ अ प्रोसेस फॉर द कटिंग ऑफ द शीट मेटल्स टू द साइज विच इज़ आउट ऑफ द लार्जेस्ट स्टोक सच एज अ रोल स्टोक. एक बहुत बड़े एक प्लेट में से आपको कोई छोटा सा टुकड़ा अगर कट करना हो तो वहाँ पे जो है वो एक शेयरिंग ऑपरेशंस जो है वो परफॉर्म किया जाता है. तो आप जो है वो एक तरीके से हम लोग जैसे कटर कैसे यूज़ करते हैं उसी तरीके से कटर जो है वो जो है वो पंच जो है विच इज़ वर्किंग एज सम काइंड ऑफ द कटर्स एंड द रिमेनिंग अनवांटेड पीस ऑफ दैट शीट मेटल विच इज़ रिमूव विद द हेल्प ऑफ द डाई, राइट? तो दिस इज़ द शेयरिंग ऑपरेशंस. नाउ नेक्स्ट विच इज़ द ड्राइंग ऑपरेशंस. तो ड्राइंग ऑपरेशंस के अंदर हमने काफ़ी सारा ये चीज़ सुनी ही होगी कि ड्राइंग और एक्सट्रूजन्स बोथ आर द वेरी सिमिलर प्रोसेस. अगर किसी चीज़ को आपको खींच के विद द हेल्प ऑफ द डाई, राइट? ड्राइंग ऑपरेशन में क्या होता है कि ड्राइंग ऑपरेशंस में सपोज के जो है सबसे इम्पोर्टेंट ऑपरेशंस रहता है वो ड्राइंग ऑपरेशन जो है वो सॉफ्ट मेटल्स में से जो है, अगर सपोज आपको वायर फॉर्म्स करना है तो फिर ड्राइंग ऑपरेशंस किया जाता है. आप फिगर में देख सकते हो कि एक बड़ा डायमीटर का जो है वो आपको एक वायर जो है वो दिख रहा है, दो साइड में आपको डाई दिख रही है. जैसे ही जो है वो आप उस एंड में उसको पास करोगे, राइट? अब क्या करोगे तो डाई जो है वो दोनों साइड से फिक्स डाई, राइट? अब आपको जो है वो उस डाई में से जो है वो आपको आपका जो सॉफ्ट मटेरियल्स है, राइट, जिसमें से आपको सपोज कॉपर है आपका, एल्युमिनियम है, उसको आपको खींचना है डाई में से. तो जिसका डाई जिस साइज का डाई ओपनिंग है उस साइज का जो है वो सॉलिड वायर या फिर होलो वायर जो है वो आप वहाँ से प्रोड्यूस कर सकते हैं विद द हेल्प ऑफ. तो यहाँ पे जो पुलिंग एक्शंस होगा वो पुलिंग एक्शंस जो है वो पंच के थ्रू होगा या फिर एक सर्टेन काइंड ऑफ द प्लंजर के थ्रू होगा और डाई जो रहेगा वो आपका फिक्स रहेगा. सो द लार्ज क्वांटिटीज ऑफ द वायर्स, रोड्स, ट्यूब्स एंड अनदर सेक्शंस विच इज़ टू बी परफॉर्म्स और द प्रोड्यूस्ड बाई द ड्राइंग ऑपरेशंस और द ड्राइंग प्रोसेस विच इज़ बेसिकली ए कोल्ड वर्किंग प्रोसेस. इन दिस प्रोसेस द मटेरियल इज पुल्ड थ्रू अ डाई इन ऑर्डर टू रिड्यूस इट टू बी डिजायर्ड शेप्स एंड साइज. इन ए टिपिकल वायर ड्राइंग ऑपरेशंस वंस द एंड ऑफ द वायर इज टू बी रिड्यूस्ड एंड passed through the opening of the die, gripped and pulled to the reduced to its diameters. So
द नेक्स्ट प्रोसेस विच इज द स्क्वीजिंग प्रोसेस. अब स्क्वीजिंग प्रोसेस जो है वो किसको बोलते हैं, तो इन दिस ऑपरेशन द मेटल इज टू बी स्क्वीज, यानी एक तरीके से सिकुड़ जाना विद इन द केविटी ऑफ द डाई एंड द पंच टू अटेन द डिजायर्ड शेप. तो एक जैसे मैंने क्या किया कि एक मेरे पास ऐसी डाई है जिसके अंदर एक मुझे रिक्वायर्ड शेप जो है वो उस डाई के अंदर जो है वो मैंने पहले से जो है वो परफॉर्म करके रखा है सॉलिड डाई के अंदर. अब मैं क्या करूँगा कि जैसे ही जो है वो डाई के अंदर राइट जैसे मैं आपको एक स्क्वीजिंग ऑपरेशन का मैं एक एग्जांपल बताऊँ ना, आपने सब ने नींबू सोडा पिया होगा. जैसे नींबू सोडा के अंदर क्या होता है कि नींबू जिस वो जिसके अंदर हम लोग निचोड़ते हैं राइट, तो उसके अंदर क्या होता है कि जैसे हम लोग जो है वो ऊपर वाला हैंडल जो है वो जैसे नींबू को काट के रखते हैं और जैसे ही वो प्रेस करते हैं तो क्या हो जाएगा कि जो नीचे का आपका जो शेप है राइट, एक डोवेल शेप उसके अंदर आपने नींबू रखा है, तो जैसा शेप आप ऊपर का जो है वो इम्प्रेशंस जो है वो क्या करेगा, तो जैसे ही वो फोर्स लगाएगा तो वो फोर्स की वजह से जो है वो एक तरीके से वो नींबू जो है उसके अंदर से जो है वो पानी निकल के वो जो है वो सिकुड़ के जैसा शेप जो है जो नीचे वाले डोवेल का है वैसा शेप जो है वो प्रोड्यूस करने की कोशिश करेगा. तो दिस प्रोसेस विच इज़ नोन एज ए सम सर्टेन काइंड ऑफ दिस स्क्वीजिंग प्रोसेस, ऐसा जो है वो पंच और डाई की हेल्प से जो है वो प्रेस के ऊपर जो है वो परफॉर्म किया जा सकता है राइट. तो दिस प्रोसेस विच इज़ नोन एज ए स्क्वीजिंग प्रोसेस. नेक्स्ट विच इज़ द ड्राइंग प्रोसेस. यहाँ पे आप ड्राइंग प्रोसेस जो है वो आप देख सकते हैं, इट इज़ द ऑपरेशंस विच इज़ प्रोड्यूस्ड दी. जैसे मैंने आपको बताया कि आपके रसोई घर के अंदर जो है जो आप कटोरे यूज़ कर रहे हैं राइट, वो कटोरे जो है वो किसकी हेल्प से जो है प्रोड्यूस होते हैं, विच इज़ परफॉर्म विद द सर्टेन काइंड ऑफ द ड्राइंग ऑपरेशंस. क्योंकि आपका जो कटोरा जो है स्टील है वो शीट मेटल है राइट, सर्टेन काइंड ऑफ द स्टील शीट मेटल. तो वो जो एक स्टील का जो शीट मेटल है पंच जो है वो अप्लाई करेगा, जैसा शेप जो है वो आपका डाई के अंदर होगा तो आपका शीट मेटल ऐसा ही शेप जो है वो डाई के थ्रू जो है वो अचीव कर लेगा. आपको यहाँ पे उसका एग्जांपल जो है वो दिख रहा है. अब वो जो ड्राइंग प्रोसेस रहता है वो दो तरीके के प्रोसेस रहते हैं. एक जो है वो डीप ड्राइंग प्रोसेस रहता है. इन दिस द लेंथ ऑफ द ऑब्जेक्ट विच इज़ हायर देन इट्स विड्थ राइट, इसके अंदर जो है वो आपके ऑब्जेक्ट का लेंथ जो है वो काफ़ी ज़्यादा रहता है कंपेयर टू विड्थ राइट. अब दूसरा ऑपरेशन हो जाएगा आपका शैलो ड्राइंग ऑपरेशन. तो शैलो ड्राइंग ऑपरेशन के अंदर क्या होगा, इन दिस ऑपरेशन द लेंथ ऑफ योर ऑब्जेक्ट विच इज़ लेसर देन इट्स विड्थ राइट, आपका यहाँ पे लेंथ जो है वो कम हो जाएगा कंपेयर टू विड्थ. सो दिस इज द ड्राइंग ऑपरेशन. नाउ वी विल मूव फॉरवर्ड्स टू द ब्लैंकिंग ऑपरेशन. तो ब्लैंकिंग ऑपरेशन में क्या होता है कि अगर आपके पास कोई शीट मेटल है तो शीट मेटल जो है वो आपने डाई के ऊपर रख दिया, जैसे ही पंच उसके ऊपर जो है वो प्रेस करेगा टच करेगा तो ड्यू टू द फोर्सेस ऑफ द पंच जो है आपको जो रिक्वायर्ड साइज का जो शीट मेटल चाहिए वो रहेगा और बाकी का बीच में से एक पोर्शन जो है, जैसे आपको वाइसर बनाना है तो बीच का मैंने एक पोर्शन हटा दिया, दैट प्रोसेस जो ब्लैंक हो गया, दैट प्रोसेस विच इज़ नोन एज अ ब्लैंकिंग ऑपरेशंस राइट. अ पीस ऑफ द शीट मेटल इज टू बी रिमूव फ्रॉम द लार्जर साइज ऑफ द स्ट्रोक राइट, एक बड़े से राउंड में से मैंने बीच का पोर्शन काट लिया, अब वो बन जाएगा वाइसर. दिस प्रोसेस विच इज नोन एज ए ब्लैंकिंग ऑपरेशन. दिस रिमूव्ड पीस इज द स्क्रैप. अब जो बीच में से वो एक छोटा सा टुकड़ा बच जो निकल गया वो जो है वो स्क्रैप में हो जाएगा, इट इज यूजफुल एज ए पार्ट. नाउ द बेंडिंग ऑपरेशन. द बेंडिंग इज ए, अब किसी भी वी बेंडिंग होता है, यू बेंडिंग होता है. बेंडिंग में क्या होता है कि आप डिफरेंट टाइप ऑफ जो है वो एक तरीके से आपको एक तरीके से डाई और पंच जो है वो यूज़ करके आप शीट मेटल को फोर्स अप्लाई करके उसको बैंड करने की कोशिश करते हैं. तो बेंडिंग इज अ मेटल फॉर्मिंग प्रोसेस इन विच अ फोर्स इज टू बी अप्लाइड टू अ पीस ऑफ द शीट मेटल विच इज कोजिंग इट्स टू बैंड एट एन एंगल एंड टू फॉर्म एज अ डिजायर्ड शेप. आप डिजायर्ड शेप में उसको प्रेस करके उसको बैंड करके उसका शेप फॉर्म कर सकते हो. तो बेसिकली जो है यहाँ पे आपका
पंच जो है जिसके अंदर वी शेप है, तो फिर वो क्या करेगा कि आपका बेंडिंग जो है नीचे वाला वी वाला डाई है, जैसा शेप जो केवीटी जो है वो डाई के अंदर कट हुआ है, वैसा ही शेप जो है वो पंच के ऊपर जो है उसका ऑपोजिट रेप्लिका प्रेस हुआ है, राइट। अब जैसे आप शीट मेटल रखोगे पंच जैसे प्रेस करेगा तो इस तरीके से जो है वो आपका वी शेप के अंदर बेंडिंग हो जाएगा, जैसे केवीटी डाई के अंदर है उस केवीटी के फॉर्म में वहाँ पे आपका बेंडिंग ऑपरेशंस होगा। इस तरीके से जो है वो आपको सपोज एज से बेंड करना है तो उस ऑपरेशंस को एज बेंडिंग ऑपरेशंस बोला जाता है। अब डीप ड्राइंग पहले हमने पहले ही आपको मैंने आपको बताने की कोशिश की थी कि जिसके अंदर जो है अगर आपका लेंथ जो है वो ज़्यादा है कंपेयर टू विड्थ, ऐसे ऑपरेशंस के अंदर जो है नॉर्मली ऐसे ड्राइंग ऑपरेशन को ड्राइंग ही ऑपरेशंस है, पर ऐसे ड्राइंग के ऑपरेशन को जो है जो डीप ड्राइंग प्रोसेस बोला जाता है। द डीप ड्राइंग इज अ मेटल फॉर्मिंग प्रोसेस इन विच अ शीट मेटल इज स्ट्रेच्ड इनटू द डिजायर्ड शेप्स, अ टूल विच इज पुशेस डाउनवर्ड ऑन द शीट मेटल फोर्सिंग इट इनटू अ डाई कैविटी इन द शेप ऑफ द डिजायर्ड पार्ट। नाउ द कॉइनिंग ऑपरेशंस। अब कॉइनिंग ऑपरेशंस यहाँ पे आप देख लीजिए कि डिफरेंट डिफरेंट करेंसी के कॉइन्स है, कुछ डॉलर्स है, कुछ अलग कंट्रीज़ के जो है वो कॉइन्स है। तो इसमें एक्चुअली होगा क्या कि मैं डाई के ऊपर जिस मटेरियल के ऊपर मुझे एम्बोजिंग करना है उस डाई के ऊपर मैं क्या करूँगा उस मेटल शीट को जो है रख दूँगा। अब जैसा मुझे एम्बोजिंग प्रिंट चाहिए वैसा एम्बोजिंग प्रिंट जो है वो मेरे पंच के ऊपर जो है वो लगा होगा। अब जैसे ही पंच फोर्सफुली उस आप शीट मेटल के ऊपर फोर्स करेगा तो उसके ऊपर जो है वो पंच के डाउनवर्ड एंड के ऊपर जो एम्बोजिंग एंटिटी जो है वो एम्बोज की गई है, कॉइन किया हुआ है, राइट। वैसी एंटिटी जो है वो आपके शीट मेटल के ऊपर लग जाएगी, विच इज ड्यू टू द स्क्वीजिंग ऑफ द मेटल्स अंडर द एक्सट्रीम प्रेशर्स। सो a simple round metal slug is to be placed into the die and forced to flow into the given shapes by compressing it. The coining which is also reduce the metal thickness. Coin से जो है वो आपका metal thickness भी जो है वो कम किया जा सकता है। What is the advantage? The capable of producing a sharp, accurate bends with a less sensitivities and material conditions. What are the disadvantage? यहाँ पे जो disadvantage, बड़े disadvantage है वो एक तो कि force का requirements काफ़ी ज़्यादा रहता है, और दूसरा कि आपका die और पंच जो है उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा जो है वो excessive force के थ्रू जो है वो उसका wear out जो है वो हो जाता है। Next, which is the embossing operations. अब embossing operations क्या है? तो embossing which is very close to the coining operations, right? तो यहाँ पे जो है वो एम्बोजिंग डाइज रहते हैं, राइट, आर यूज द टेंशंस टू स्ट्रेच द मेटल्स इनटू द शैलो डिप्रेशंस। छोटा सा एक शैलो डिप्रेशंस आपको प्रोड्यूस करना है तो उस चीज़ को आप एम्बोजिंग ऑपरेशंस बोल सकते हैं। द डाइज प्राइमरीज आर कंप्राइज्ड ऑफ द पंच एंड केविटी, द मोस्ट कॉमन एप्लीकेशंस विच इज द स्टिफनेस ऑफ द बॉटम्स, देन द स्पॉट वेल्ड, सर्टेन काइंड ऑफ द एम्बोजिंग के थ्रू जो है वो एक जो से जैसे स्पॉट वेल्ड में जैसे एंटिटीज़ है प्रोजेक्शंस जैसे नीब प्रोड्यूस हुआ है, ऐसा नीब्स जो है वो आप वहाँ पे प्रोड्यूस कर सकते हैं। द मेटल्स थिकनेस एंड द मैकेनिकल प्रॉपर्टीज अलोंग विद द फॉर्मिंग पंच ज्योमेट्री डिटरमाइन द डेप्थ दैट कैन बी टू बी अचीव्ड। देन द कोल्ड हेडिंग प्रोसेस। अब कोल्ड हेडिंग प्रोसेस क्या है? आप फिगर में से आप थोड़ा सा जो है वो उसका आइडिया ले सकते हैं। द कोल्ड हेडिंग ऑपरेशन विच इज़ परफॉर्म्स ऑन दी बोल्ट हेड, जो बोल्ट है ना आपका उसका जो हेड है वो कैसे फॉर्म किया जा सकता है? तो वो जो है वो कोल्ड हेडिंग प्रोसेस जो है उसकी हेल्प से किया जा सकता है। तो एक तरीके का कोल्ड फोर्जिंग ऑपरेशंस हैं जिसके अंदर ए कोल्ड फोर्जिंग इज अ कोल्ड वर्किंग प्रोसेस वेयर एज द मेटल इज टू बी स्क्वीज्ड, उसको फॉर्म किया जा सकता है इन टू द डाई and a finished parts assumes the shape of the die. जैसा die के अंदर shape है वैसा वो जो है वो produce करने की कोशिश करेगा। This process which is also known as a cold heading process. आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे bolt के head जो है वो धीरे धीरे form हुए हैं। और last process आपका बच जाएगा
वो प्रोसेस हो जाएगा आपका थ्रेड रूलिंग प्रोसेस। अगर किसी बोल्ट के ऊपर आपको जो है वो थ्रेडिंग प्रोड्यूस करना है, तो मैं क्या करूँगा, मेरे पास एक छोटा सा जो है वो एक बार है जिसका थिकनेस और डायमीटर जो है वो अप्रोक्सीमेटली 8 mm का डायमीटर है। अब मेरे पास दो ऐसे ब्लॉक्स है, हार्ड मेटल ब्लॉक्स है, राइट। आ हार्ड मेटल ब्लॉक्स के जो है वो इंटरनल सर्फेसिस है, उसके ऊपर जो है वो इंटरनली थ्रेडिंग किया गया है। अब इंटरनल थ्रेडिंग के बीच में से मैं उस जो मेरे पास 8 mm का डायमीटर का बार है उसको मैं उसके बीच में पास करने की कोशिश करूँगा। तो जैसे थ्रेडिंग जो है, जो हार्ड थ्रेडिंग है वो मेरे डाइस के इंटरनल साइड पे जो है फॉर्म किए गए हैं, वैसे उस कंप्रेशन फोर्स की वजह से जो है एक आपका स्टेबल रहेगा, दूसरा आपका जो है वो एक तरीके से रेसिप्रोकेट जो है वो मोमेंट प्रोड्यूस करेगा, और रेसिप्रोकेट मोमेंट से जो है वो आपके जैसे थ्रेडिंग जो है वो आपके इंटरनल डाइस के अंदर है, हॉरिजॉन्टल डाइस के अंदर है, वैसे थ्रेडिंग जो है वो आपके बोल्ट के ऊपर परफॉर्म हो जाएगी ड्यू टू द कंप्रेशन फोर्सेज, राइट। सो दिस इज द सर्टेन काइंड ऑफ द थ्रेड रूलिंग प्रोसेस। सो आज के लेक्चर्स के अंदर जो है वो हमने काफ़ी सारे मेटल वर्किंग प्रोसेस जो है वो डिस्कस करने की कोशिश की है। आई थिंक आप लोगों ने डिप्लोमा के दौरान भी ये चीज़ जो है वो पढ़ी होगी, तो आपके लिए वो ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं होगा कि आप उसको समझने में आपको डिफ़िकल्टीज हो। फिर भी अगर किसी स्टूडेंट्स को किसी भी प्रोसेस में डिफ़िकल्टीज है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शंस में आपके क्वेश्चंस मुझे पूछ सकते हैं। ये वीडियो देखने के बाद आपको अपना एनरोलमेंट नंबर जो है वो आपको कमेंट सेक्शंस के अंदर लिख देना है। सो दिस इज़ ऑल अबाउट द टुडेज लेक्चर ऑफ द मेटल वर्किंग प्रोसेसेस। यहाँ पे जो है वो आपका चैप्टर नंबर 4 जो है वो फॉर्मिंग एंड द शेपिंग प्रोसेसेस जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट लेक्चर में के अंदर जो है वो हम लोग नया चैप्टर जो है वो स्टार्ट करने की कोशिश करेंगे। सो दिस इज ऑल अबाउट द टुडेज लेक्चर। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।